हेलो गाइस, दिस इज़ योर डीएम डार्लिंग एंड आई वेलकम यू ऑल टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं ऐसे ही घूमने के लिए इधर आ गया था और यहाँ पे आके पहुँच के उधर देखा मेरा दोस्त लोगों को कि वो लोग कुछ खट्टा खाने यहाँ से का मैं मन हो कैसे गया उन लोगों जाऊँगा? को। तो बस उधर ये इतना वो स्लिपरी है, क्या गिर क्या गया तो कहते हैं खत्म। इसको, मैंगो, आम और भी कुछ है, छामाई वगैरह ऐसे है बोल रहा था वो। मुझे तो पता भी नहीं, मैं कभी आया भी नहीं हूँ इस तरफ। हाँ तो वो खाने के हाँ, लिए आ रहा हूँ मन आ रहा हूँ। कर रहा है मेरा दोस्त लोगों की तरफ। थोड़ा वेट करो। पता नहीं क्या होगा। कौन सा? अभी जा रहा हूँ यहाँ से। आता हूँ। दूर नहीं, पास में है, मेरा गांव के पास में ये भी। अभी यहाँ से जाके उधर पहुँच के पूरा का पूरा ये कटहल का ही पेड़ दिख रहा है वहाँ पे। तो मुझे तो कटहल वगैरह खाता नहीं हूँ, ज़रूरत नहीं। थक गया यार। बस उस लोगों को अच्छा लगता है वो खाने में, तो बस उन लोग के साथ ऐसे ही आ गया मैं भी। मैं तो खाऊंगा नहीं, मैं छामाई खाऊंगा। छामाई खाने का बहुत शौक है मुझे, बहुत अच्छा लगता है छामाई खाने में। अभी मैं तुम लोगों को दिखाऊंगा। आप लोगों को इधर ऊपर पहुंचने के बाद, ऊपर पहुंच के वो छामाई के पेड़ के पास जब मैं जाऊंगा तो दिखाऊँ। यही है कटहल, इसको हम जैक फ्रूट को हम तो थाईफुंग ही बोलते हैं, और हिंदी में पता नहीं, हिंदी में शायद कटहल ही बोलते होंगे, बंगाली में तो कटहल ही बोलता है, हिंदी में हाँ? पता नहीं। और वो मेरा दोस्त है, ये कटहल का ये Untuk chamai. Ba bel le, bel patra. Tôi. Phát lông mày किधर है? ये किसने काट दिया? पूरा कटा हुआ है। हो बहुत मुश्किल से यहाँ से एक समय किधर है। untuk chamai. Oh betul. Tes ya. Nama share video kali kan? बदल में समा के मेरी जाना। ज़्यादा ऊपर चला गया वो, ज़्यादा ऊपर चढ़ के चला गया कटहल लेने के लिए। मुझे तो डर लगता है यार, इतना ऊपर मैं नहीं जा सकता। गिर गया तो ख़त्म, एक हत्ती भी नहीं मिलेगा। इसलिए मैं, ये है छमाई, इसको छमाई बोलते हैं। ये Bok chamai थी सो दे. इसका नाम छमाई है। जब पेट खराब होता है ना तो इसको खा ले, ठीक हो जाता है, ऐसे ही ठीक हो जाता है। ये दवाई की बराबर ही है, दवाई जैसे ही। जब भी पेट खराब होता है या फिर ये अंदर कुछ गुरगुर लगता है ना, तो इसको खा लेना, ये खा लेने से पूरा ठीक हो जाता है। अब इसको मैं खाऊंगा, अब मैं देखते रहो। खाऊंगा। ये इसका नाम छमाई है। हाँ खट्टा है, खट्टा खट्टा। गाइस, जिसको जो मेरा वीडियो सब्सक्राइब, मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वो लोग प्लीज़ मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। शेयर भी करो अपने दोस्तों के साथ, लाइक करो प्लीज़ गाइस, सपोर्ट करो मुझे, बेचारा आदमी। सो अभी इतना ही करके रख दूँगा गाइस, फिर कभी मिलेंगे। ज़रूर शेयर करना मेरा यूट्यूब।